जिद्दी खांसी से परेशान हैं? तो चलिए मैं आपको बताता हूं 6 असरदार घरेलू नुस्खे। पहला, गर्म पानी और नमक का गरारा करें। इससे गले की खराश में राहत मिलेगी। दूसरा, पुदीने की चाय पिएं। यह सूजन कम करने में मददगार है। तीसरा, अदरक का काढ़ा तैयार करें। अदरक के टुकड़े उबालें, उसमें शहद मिलाएं और गर्मा गर्म पिएं। चौथा, स्टीम इन्हेलेशन करें। भाप लेने से नाक और गले की नलियां खुल जाती हैं। पांचवा, रात को सोने से पहले हल्दी दूध पिएं। हल्दी के गुण खांसी में राहत देते हैं। और अंत में, तुलसी की पत्तियों का रस निकालकर शहद के साथ लें। तुलसी की चाय भी बेहतरीन विकल्प है। इन नुस्खों को आजमाएं और खांसी से राहत पाएं।